जिसने तितर के घोंसले के बराबर भी मस्जिद की तामीर की। हमारे देहातों के लोग अच्छी तरह जानते हैं कि जो तितर का घोंसला होता है वो एक पूरी ईंट का भी नहीं होता, आधी ईंट के बराबर तितर का घोंसला होता है। जिसने किसी मस्जिद की तामीर में आधी ईंट से भी हिस्सा डाल दिया, अल्लाह उसको भी जन्नत में घर अता फरमाए। ये कितना बड़ा एहसास है, ये कितनी बड़ी इज्जत है जो तामीर मस्जिद करने वाले को नसीब होती है।